cake to bake a pretty cake. If the way is hazy, you gotta do the cooking by the book. You know you can't be lazy. Never use a messy recipe. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आयशा और उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं नज़ला खांसी ज़ुकाम की छुट्टी की तरफ। और ये रेसिपी मैं आपके लिए लाई हूँ मौसम की वजह से। जिस तरह का मौसम चल रहा है नज़ला खांसी, इस वजह से हम ये कहवा बनाएंगे और आपको इससे बहुत सुकून मिलेगा। इसमें आपने 5-6 टहनी पुदीने की लेनी है और उसके पत्ते अलग कर लेने हैं। दालचीनी लेनी है आपने एक अदद, और आपने इसके अंदर अदरक लेनी है। एक पतली में थोड़ा पानी लीजिए, उसमें सब चीज़ें डाल दीजिए। पत्ती डालिए, थोड़ी सी पत्ती डलेगी। चीनी आप अपनी हस्ब ज़रूरत लीजिएगा। मैं थोड़ी तेज़ चीनी मुझे पसंद है, इसलिए मैं तेज़ डालती हूँ। और अब इसको अच्छे से पका लेते हैं। इसको अच्छे से जोश दे लीजिए। ताकि इसमें जो पुदीना है और जो अदरक डाली है वो अपना थोड़ा सा जायका इसमें आ जाए, उनका थोड़ा सा टेस्ट शामिल हो जाए। अच्छे से थोड़ा सा पका लें। और जब इसकी खुशबू आने लगे, अच्छी सी एक भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी, तो हम इसमें आधा नींबू काट कर डाल देंगे। ये देखें, ये आधा नींबू है, ये मैंने थोड़ा सा काटा है। इसको हम डाल देंगे और अच्छे से इसको हल्का सा जोश ओढ़ देंगे, चूल्हा तेज़ करके। ये कहवा बहुत अच्छा होता है नज़ले ज़ुकाम खांसी के लिए, इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। और ये देखें, अब हम इसको सर्व करते हैं। ये देखें, दिखने में भी बहुत यमी है और ये पीने में बहुत ही डिलीशियस है। इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।